Hey guys, welcome to my channel and I'm Soumya Agarwal. Before this video, before starting with this channel, I have been uploading various lectures on CA Intermediate Auditing, Law and EIS also. You will also find various accounting standard summaries on my channel, on that CA Dreams YouTube channel, and I will provide you with all the links in the description box. In this video, I am basically concerned with that how can you prepare with your CA Intermediate Audit in just 9 days. You can revise the whole audit in just 9 days, okay? I know that this time is a bit tough and confusing, but if you will keep working hard, you will definitely achieve your goal, okay? So in this video, I am going to tell you that how you can prepare with the whole syllabus of audit, and for if you want any help, I have given 4 or 5 chapters of audit, and I'm giving chapter 4 in means chapter 4 is going on. The videos of chapter 4 are being uploaded day by day, and I have completed the videos of chapter number 1, chapter number 2, chapter number 3 and chapter number 11, okay? So I will provide you the links, all the links in the description. You may just go and access if you are finding any difficulty in understanding the chapter number 1, 2, 3 and 11, okay? I have explained you the whole chapter with the study material only, so that it will be easy for you to understand the study material also, because mostly paper comes from the study mat only, right? So this will definitely help you in understanding. I am damn sure that you will like my videos, okay? So starting with the main video, the guidance video, that is for audit. So the day one, so this is your day one. Welcome students to the day one of audit, and if you want this PPT, just comment down your mail account, okay? Just comment your email address and I will mail you, okay? So day one, you have to start with the basic chapters. You have to start with the most easiest chapters of auditing. So they are chapter number 1, 2, 7 and 8. These are very not short chapters, but yeah, they are comparatively easier, okay? So if you will prepare these all 4 chapters, you will be able to cover major portion of your paper. If you will pick your question paper, you will find maximum questions from there, okay? So you have to basically prepare all these 4 chapters, chapter number 1, 2, 7, 8. Ye charo aap log prepare kar lena bahut acche se thorough uska. And साथ ही में if you have any question banks and all, तो उसको आप साथ के साथ करते रहना. And I will suggest you that you should read all the chapters from study material, and study material के जो back के questions हैं उनको please skip मत करना. उसके MCQs and questions आपको दोनों करने. Now let's move on to the second day. So you have completed 4 chapters out of 13. There are total 13 chapters, right? You have already completed 4 chapters. Now let's move on to the next important chapter, that is your chapter number 10 and company audit. तो इसके लिए मैं आपको एक पूरा एक डे दे रही हूँ. एंड या ये जो 9 डेज है, आई एम मेकिंग श्योर कि 9 डेज में ना आप और कोई सब्जेक्ट नहीं टच कर रहे हो. अगर आप और कोई सब्जेक्ट भी इसके साथ में कर रहे हो तो ये आपका फिर एक्सटेंड हो सकता है. आई एम गिविंग यू दिस प्लान दैट यू आर डेडिकेटिंग whole 9 days to audit only, then only you will be able to cover these all the chapters efficiently, okay? तो जो आपका second day होगा, you will cover chapter number 10, company audit, the most important chapter of your whole syllabus of audit, okay? तो इसको आपको full day देना है. study material से इसके पढ़िए, questions करिए, question bank अगर आपके पास है तो वो करिए. अगर वो नहीं भी है तब भी study material के questions हमें करना ही है. RTP MTP अगर साथ में कर सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊँगी कि वो आपको कब करना है. इसके साथ में ही ना आपके जो चैप्टर नंबर 10, चैप्टर नंबर 9 है, ये बहुत ही ज़्यादा लेंथी चैप्टर है, बट इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ एजर्शंस हैं. तो इसकी आपको रीडिंग लेते हुए चलना है, ठीक है ना? तो इसको आपको प्रिपेयर करते हुए चलना है. डे 2 से आपको स्टार्ट कर देना है चैप्टर नंबर 9. एंड डेली आप लोग क्या करिए, जैसे आप चैप्टर नंबर 10 है, ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है, तो आप क्या करो 15 मिनट्स या हाफ आवर ऐसे करके चैप्टर नंबर 9 को एक नॉवल की तरह, एक स्टोरी की तरह आप रीड करते हुए चलो. तो उससे क्या होगा ना, आप जैसे अपने ब्रेक्स ले लेके करते हो, तो हाफ आवर आपने इसको दे दिया, फिर आप चैप्टर नंबर 10 पे स्विच ओवर हो गए. तो इस तरह से आपको चैप्टर नंबर 9 बीच बीच में एडजस्ट करना है. इफ़ यू वांट यू कैन स्टार्ट विद डे 1 ओनली, अदरवाइज डे 2 से स्टार्ट करोगे तो और अच्छा रहेगा. एंड ये जो प्लान है, कुछ हवाबाजी नहीं कर रही हूँ मैं, दिस इज़ अ रियलिस्टिक प्लान, टेस्टेड एंड ट्राइड प्लान है. सो दिस विल डेफिनेटली हेल्प यू इन कम्प्लीटिंग योर सिलेबस ऑफ ऑडिट वेरी वेरी एफिशिएंटली, ओके?
नाउ कंग्रेचुलेशंस, यू हैव कंप्लीटेड 5 चैप्टर्स आउट ऑफ 13 चैप्टर्स. अब हम लोग कंप्लीट करेंगे जो बड़ा चैप्टर है, चैप्टर नंबर 3. ठीक है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. चैप्टर नंबर 5 बहुत छोटा सा है, तो इसलिए आप 3 एंड 5 साथ में कर सकते हैं, एंड चैप्टर नंबर 9 आपको बीच में करते हुए चलना है. तभी अब हम लोग आते हैं डे नंबर 4 पे, एंड हे चैम्पियंस, यू हैव ऑलरेडी कवर्ड 7 चैप्टर्स आउट ऑफ 13. ओके, एंड साथ में आपका चैप्टर नंबर 9 तो चल ही रहा है, तो एक तरह से 8 चैप्टर्स हो गए आपके 13 में से. अब आप नेक्स्ट बिग चैप्टर पे आ जाइए, चैप्टर नंबर 4. तो आपको 1 की भी वीडियोस मेरे सीरियम्स वाले चैनल पे मिल जाएंगी, 2 की भी, 3 की भी एंड 4 की भी मैं अपलोड कर रही हूँ, ठीक है ना. एंड चैप्टर नंबर 11 की भी आपको मिल जाएंगी. तो इन 5 चैप्टर्स में तो आपको मेरी तरफ से हेल्प हो गई, एंड आई एम डैम श्योर कि आपको वो चैप्टर्स बहुत अच्छे से समझ में आएंगे इफ़ यू विल फॉलो माई वीडियोस. एंड अगर आपने ऑलरेडी क्लासेस या सेल्फ स्टडी कर रखी है, देन इट इज़ वेल एंड गुड, यू जस्ट हैव टू रिवाइज देम. ओके, एंड साथ में यू हैव टू कीप प्रिपेयरिंग 9th चैप्टर. ओके, नाउ डे 5. सो इन डे 5 यू हैव टू कम्प्लीट चैप्टर नंबर 6, दैट इज़ अ वेरी स्मॉल चैप्टर, एंड यू हैव टू कम्प्लीट चैप्टर नंबर 13. एंड प्लीज़ ट्राई टू कम्प्लीट बोथ द चैप्टर्स. इसमें आप चाहो तो चैप्टर नंबर 9 नहीं भी करो, चैप्टर नंबर 13 भी कुछ बड़ा है, तो इसलिए यू कैन स्किप चैप्टर नंबर 9 ऑन दिस डे, बट प्लीज़ ट्राई टू कम्प्लीट बोथ द चैप्टर्स ऑन डे नंबर 5. नाउ लेट्स मूव ऑन टू डे नंबर 6, एंड यू हैव टू कम्प्लीट चैप्टर नंबर 12, एंड यू हैव टू कम्प्लीट द होल चैप्टर 9. ठीक है ना, अगर ये कुछ भी बाकी का पहले का पोर्शन पेंडिंग रह गया तो ठीक है, बट चैप्टर नंबर 10 डे 6 तक आपको कम्प्लीट करना ही है. फिर इसके बाद में आप सारे के सारे चैप्टर्स के साथ में डन हो गए हो. अब आप अपने जो आपके रिमेनिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, सॉरी ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, स्टैंडर्ड्स ऑफ ऑडिटिंग, उसको आप कंप्लीट कर लो, बिकॉज काफ़ी सारे जो आपके चैप्टर्स के साथ ही कंप्लीट हो जाते हैं. जो नहीं हो रहे हैं चैप्टर्स में कवर, तो वो आप अपने ऑडिटिंग प्रोनाउंसमेंट से फटाफट उसके क्वेश्चन वगैरह या फिर उसका जो भी आपको प्रेपरेशन करनी है वो कर लो. एंड आपको डे 7 पे ही सारे के सारे चैप्टर्स की RTPs करनी है. कोई भी चैप्टर आपको स्किप नहीं करना है, चैप्टर नंबर 9 को आपको लेते हुए चलना है. डिवाइड कर लेना कि आप उसको 6-7 डेज में कैसे कंप्लीट करने वाले हो, ठीक है ना. तो उससे क्या होगा, जैसे अगर 90 पेज भी हैं, ठीक है, और 9 डेज में भी चलो मैं मानती हूँ आप चल रहे हो, तो डेली आपको 10 पेजेस पढ़ने हैं, ठीक है ना. तो इस तरह से आपको चैप्टर नंबर 9 को भी लेते हुए चलना है, एंड आपको यहाँ पे RTP भी करनी है. RTP अब आपको कोशिश करना कि एटलीस्ट 2 अटेम्प्ट्स की तो आप कर ही लें, ठीक है ना, जो आपका May 2020 के लिए आई थी, एंड जो आपकी इससे पहले वाली आई थी November 2019 वाली. एंड अगर आप इसको फर्दर अटेम्प्ट में देख रहे हैं, तो अपना अटेम्प्ट एंड उससे जस्ट प्रीवियस वाले अटेम्प्ट, इन दोनों की तो आप डे 7 में कंप्लीट करने की कोशिश करना ही करना. एंड अगर उससे ज़्यादा हो जाए तो और अच्छी बात है. तभी उसके बाद में हम लोग डे 8 पे आते हैं. अब आपको अपने डे को 2 हाफ्स में डिवाइड कर लेना है. एंड या इसमें एक टिप मैं आपको ये देना चाहूँगी, RTP में भी एंड पास्ट एग्जाम क्वेश्चंस के लिए भी, इसमें आपको क्या करना है, अपने डे को ना 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लो, ठीक है. पहले मैं आपको इसको बता देती हूँ, फिर आई विल टेल यू द टिप. तो आपको क्या करना है इसमें, जैसे आपको चैप्टर नंबर 10, 11, 12, 13 आपने इसको रिवाइज कर लिया, अब आप क्या करो, क्वेश्चन पेपर्स खोल लो. May 18 से आपका अटेम्प्ट का स्टार्ट हुआ है, क्वेश्चन पेपर खोल लो, स्क्रॉल करते जाओ, ठीक है. जो क्वेश्चन लगे कि ये चैप्टर नंबर 10, 11, 12 या 13 का है, या अगर उससे पहले के भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो उसको भी हाथ के हाथ सॉल्व करते हुए चलो. एंड आप क्या करो, माइंड में अपने आंसर प्रिपेयर कर लो, हो सके तो लिख के देख लो जो उसके आप कीवर्ड्स लिखने वाले हो एग्ज़ाम में, ठीक है. तो इस तरह से आप लिखते हुए चलोगे. तो आपको क्या करना है, चैप्टर नंबर 10, 11, 12, 13 आपने इसको सेकेंड टाइम रिवाइज किया, एंड उसके साथ में आपने क्या कर लिया, उसके क्वेश्चंस कर लिए, ठीक है. चैप्टर नंबर 9 को भी आपको उस दिन मतलब कंप्लीट कर लेना है. वैसे तो आपको मैंने 7 तक ही बता दिया, बट फिर भी आपको चैप्टर नंबर 9 इस 8th डे तक तो कर ही लेना है कंप्लीट. एंड आपको इन पांचों के पांचों चैप्टर्स के पास्ट एग्जाम क्वेश्चंस जो हैं आए हुए हैं वो लेते हुए चलो. जैसे चैप्टर नंबर जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो चैप्टर नंबर 1 से, तो अगर आपको लग रहा है आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो उसको अगले दिन देखना. इन पांचों चैप्टर के क्वेश्चंस लेकिन बहुत अच्छे से कर लेना. एंड टिप ये है कि आपको जैसे लग रहा है कि वो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, या थोड़ा थोड़ा आ रहा है थोड़ा थोड़ा नहीं आ रहा, तो आपको क्या करना है ना, 2 कैटेगरीज में डिवाइड कर लेना है, ठीक है. एक आप दोगे MQ, दैट इज़ योर मास्टर क्वेश्चन, ठीक है. MQ इज़ योर मास्टर क्वेश्चन, एंड AQ इज़ योर एवरेज क्वेश्चन. तो इन 2 कैटेगरीज में कर लोगे. जो क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आ रहा वो मास्टर क्वेश्चन है, जो थोड़ा थोड़ा आ रहा है वो एवरेज क्वेश्चन है, एंड बाकी जो आपको आ रहे हैं वो तो आपके लिए ईजी हैं, ठीक है. तो इस तरह से आपको अपने मार्क कर लेना है RTP के क्वेश्चन में भी, और पास्ट एग्जाम के क्वेश्चन में भी, और MTP के में भी, जो भी आप करोगे. तो दिस इज़ द इम्पॉर्टेंट टिप विच आई वॉन्टेड टू गिव यू. तभी उसके बाद में आपको डे 9 में जो आपके रिमेनिंग चैप्टर्स हैं उसको भी ऐसे करना है. हाफ डे आपको सारे चैप्टर्स रिवाइज करने हैं, एंड हाफ डे आपको पास्ट एग्जाम क्वेश्चंस को करना है. एंड अब आप
बिल्कुल प्रिपेयर हो गए हो बहुत अच्छी तरह से। एंड अब आपको क्या करना है, डेली आप क्या करो, 3 आवर्स का टाइमर लगाओ एंड MTP सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। एंड अगर आपको लग रहा है कि आपको थोड़ा और रिवाइज करना है तो आप RTPs जो आपकी रह गई थी उसको कर लो। एंड जो भी आपको पोर्शंस ऐसे लग रहे हैं ना पढ़ते टाइम भी, जो आपको पोर्शन ऐसे लग रहे हैं कि मुझे नहीं आ रहा है, आप क्या करो, आपने पढ़ तो इतनी बार लिया ही है, हाथ रख रख के टॉपिक के मेमोराइज करो, उस टॉपिक में क्या था, उस टॉपिक में क्या था। तो उससे क्या होगा, जहाँ पे भी आप अटक रहे हो ना, सिर्फ उसी को ही आपको बार बार देखना होगा, जिससे वो आप अच्छे से रिकॉल कर पाओ, ठीक है ना। तो इस तरह से यू विल बी एबल टू प्रिपेयर योर होल ऑडिट इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली इन जस्ट 9 डेज। एंड नाउ यू हैव टू सॉल्व एट लीस्ट 1 MTP, ठीक है। बैकवर्ड्स चलना, लाइक पहले आप लोग को मई 2020 की MTP करना है, देन नवंबर 2019 की, एंड लाइक वाइज यू हैव टू मूव बैकवर्ड्स, ओके। सो इन दैट वे यू विल बी एबल टू प्रिपेयर योर होल ऑडिट, ओके। सो अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए हो सो यू कैन कॉमेंट डाउन, एंड आई एम वेरी वेरी grateful to you all for your support for my audit videos, and I will be ready to help you for further guidance. मैं इसी तरह से और भी subject wise strategies के लिए videos लेकर आऊँगी, and all the best guys, and please let me know अगर आप लोग ये 9 days में audit को इस plan को follow करके कर रहे हो या नहीं, okay? So I'm ending this video here, and please don't forget to subscribe my channel, because और भी आपको वीडियोस मिलने वाली हैं ऐसी, एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक ज़रूर चेक करना, दे आर रियली गोइंग टू हेल्प यू, ओके। बाय गाइज़।